आज हम आपको जिंजर वाली चाय बनाना सिखाएंगे। जिंजर वाली चाय बनाने के लिए हमें चाहिए वाटर 2 कप, शुगर स्वाद अनुसार, मिल्क पाउडर, चाय पत्ती और क्रश किए हुए जिंजर को हमने इससे क्रश कर लिया, ऐसे करके क्रश कर लिया है। पहले हम इंडक्शन कुकटॉप के स्विच ऑन करेंगे, फिर एक पॉट लेंगे, पॉट में वाटर डालेंगे, वाटर बॉयल होने देंगे, बॉयल करेंगे। उसके बाद हम उसमें क्रश किए हुए जिंजर डालेंगे। अब वाटर बॉयल हो चुका है, उसमें हम 2 टीस्पून चाय की पत्ती डालेंगे। और उसे बॉयल होने देंगे। जब ऐसे बॉयल हो जाए तो उसके बाद ऑफ कर देंगे, इंडक्शन कुकटॉप को ऑफ कर देंगे। उसके बाद हम उसमें एक अलग से पॉट लेंगे और उसमें 1.5 टीस्पून शुगर डालेंगे। उसमें हम मिल्क पाउडर 2 टीस्पून ऐड करेंगे। फिर हम इसे ऐसे मिक्स कर देंगे। उसके बाद हम इसको जो उबला हुआ है चाय पत्ती और जिंजर और वाटर का जो उबला हुआ बनाए हैं, उसे हम इस मिक्स में ऐसे छन्नी से छान के इसको इसमें मिलाएंगे। फिर हल्के हाथों इसे ऐसे मिक्स करेंगे। अब हमने चाय को इस फ्लास्क पे रख दिया है, क्योंकि फ्लास्क पे रखने से चाय ज़्यादा देर तक गर्म रहता है। और इससे निकाल के आप गर्मा गर्म जिंजर वाली चाय मेहमानों को दे सकते हैं। देखिए दोस्तों, अब जिंजर वाली चाय आपके लिए पूरी तरह से रेडी है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों से शेयर करना ना भूलें। थैंक यू।